जी हाँ दोस्तों, आज आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ एक बहुत ही जानदार शानदार प्रोडक्ट अर्थ कफ, जो कि खांसी के लिए दूर करता है। कफ खांसी, चाहे खांसी बलगम वाली हो, सूखी खांसी हो, किसी भी तरह की खांसी हो, हर खांसी को एकदम राहत पहुंचाने वाला प्रोडक्ट है। और ये हर्बल कफ सिरप है, इसमें कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। तो अगर इसको आपको अच्छा लगे तो इसको बाई कर सकते हैं। इसकी एमआरपी मात्र 85 रुपये है और इस प्रोडक्ट को बनाने वाली निर्माता कंपनी है अर्थविन लाइफकेयर प्राइवेट लिमिटेड। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, अच्छा लगे, प्रोडक्ट अच्छा लगे तो बाई कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। मैं हूँ आपका दोस्त फार्मासिस्ट राजेश भारती।